ऑर्डर किया बुल डार्क चिकन विद मोज़रेला वाली थाली। भाई इसका सीन चेक करना यार, ये कितनी एपेटाइजिंग लग रही है ना। पहले तो मैंने ये बुल डार्क चिकन विद मोज़रेला ट्राई किया, ओए होए चीज के शशके चेक करना, इसका फ्लेवर ना एकदम बारबेक्यू सॉस जैसा था। अब इसे कहते हैं जापचाय। ये ना ग्लास नूडल होती है एंड ये थोड़ी सी मीठी थी खाने में। ये अजीब सी दिखने वाली चीज है पोटैटो जियोन, बढ़िया क्रिस्पी सा था यार ये। और भाई ये एग रोल तो मेरे फेवरेट हैं। अब इतने सारे ऑप्शन थे ना थाली में, मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि मैं क्या खाऊं। पहले भाई इस थाली में प्रॉन्स, किमची, फ्राइड चिकन, कैबेज सैलेड, टोफू जोरी एंड और भी काफी कुछ था। पूरी थाली खा के ना मस्त मेरा पेट भर गया था। आई पेड 1040 रुपीज फॉर दिस थाली। एक बार के लिए तो आप ट्राई कर सकते हो, वर्थ इट है। अब